हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम करने वाले हैं एक बहुत ही बढ़िया टेस्ट, जिसमें मैं ZK-TV21 बोर्ड को सोनी के XCloud 1000 सबवूफर के साथ टेस्ट करने जा रहा हूँ। ओके, तो मैं बस थोड़ा सा ये दिखाना चाह रहा हूँ कि ये जो सबवूफर है ये एक्चुअल में 300 वाट RMS का है, 4 ओम का है। और ZK-TV21 भी 4 ओम को अच्छे से सपोर्ट करता है। वीडियो में बने रहिए, ज़्यादा फालतू बातें मैं करूँगा नहीं, यहाँ होगी सिर्फ टेस्टिंग। ठीक है, हेडफोन लगा लीजिए, शुरू करते हैं। सेटिंग्स दिखा देता हूँ। वॉल्यूम मेरा मिड पर है, बेस भी मिड पर है, ट्रेबल थोड़ा सा 60% है। वॉल्यूम ये सबवूफर का वॉल्यूम है, इसको बढ़ा देते हैं। ये फ्रीक्वेंसी यही सेट है। ओके, तो अभी हाफ वॉल्यूम पर टेस्ट कर रहा हूँ फिलहाल। देखते हैं जंप ले रहा है नहीं ले रहा। काफ़ी डिसेंट सा बेस आ रहा है। अभी दूर से सुनते हैं, काफ़ी डिसेंट बेस आ रहा है, काफ़ी अच्छा वाइब्रेशन है, लोज काफ़ी अच्छे सुनाई दे रहे हैं। काफ़ी मिड सा, काफ़ी हल्का सा वाइब्रेशन कर रहा है। अब मैं वॉल्यूम बढ़ाऊंगा। ठीक है, सॉन्ग और एक बार देखेंगे। और इस सॉन्ग में पहले हम सोनी को ही चला रहे हैं। कंपैरिजन के लिए मैं अपने फ्रेडो को और चला के देखूंगा इसके बाद, तो पता चलेगा रूम में क्या फ़र्क आया। ठीक है, बढ़ाते हैं। तो भाई, जैसे आप सभी को पता है, ये जो सबवूफर है सोनी, ये 300 वाट RMS का है। और जो बोर्ड है ZK-TV21, ये सबवूफर पे 100 वाट RMS का आउटपुट देता है। तो सीधी सीधी बात है, सबवूफर बिल्कुल भी ओवर पावर नहीं हुआ है, ये पावर के अंडर ही था। इस रूम के अंदर इसने इतना साउंड क्रिएट कर दिया था कि हम अपनी बातचीत नहीं सुन पा रहे थे। अभी इस एनक्लोजर में बहुत सारी कमी है। ये एनक्लोजर ट्यून नहीं है। अभी रैंडम बस मैंने इसको एक होल करके और एक नॉर्मली साइज देकर इसको बना दिया है। अभी ये मैंने जस्ट अभी इसको अभी नट बोल्ट से टाइट भी नहीं किया है, तो इसमें कुछ बफल साउंड भी आ रहे होंगे आपको। बाकी मेरा ये मानना है, अगर आपको इस बोर्ड के साथ ये स्पीकर सिस्टम चलाना है तो आपको पावर सप्लाई थोड़ी सी हैवी लेनी पड़ेगी।
अभी मेरी पावर सप्लाई अप्रोक्स 22 वोल्ट दे रही है और करीब 7.5 एम्पियर की है। ये बोर्ड चलाना है इस स्पीकर के साथ, इस सबवूफर के साथ, तो आपको बड़ी पावर सप्लाई चाहिए। अप्रोक्स आपको 24 वोल्ट 10 एम्पियर की पावर सप्लाई चाहिए, तब जाके आप इसका एक एग्जैक्ट आउटपुट ले पाएंगे। लेकिन मैं इससे काफ़ी खुश इसलिए हूँ क्योंकि मेरे कमरे में इतना साउंड इसने क्रिएट कर दिया था कि मैं सुन भी नहीं पा रहा था। तो अभी इसी वीडियो के अंदर दूसरा भी साउंड टेस्ट कर रहा हूँ मैं अपने फ्रेडो का भी मैं थोड़ा सा प्लेसमेंट ऐसा कर दूंगा कि आप इसका बेस जंप देख सकें। तो शुरू करते हैं, सेम सॉन्ग बजाएंगे। इसको अभी डिस्कनेक्ट कर लेते हैं, उसको कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, फ्रेडो कनेक्ट हो गया है। फ्रेडो 100 वाट RMS 8 इंच सबवूफर, अभी वो था 12 इंच में, 8 वाट है। इसको कम मत समझना, काफ़ी पावरफुल चीज़ है ये भी। मैं बढ़ाना शुरू कर रहा हूँ, बेस बढ़ा दिया है अभी। यहाँ से रिकॉर्ड करेंगे। भाई जिसको भी चाहिए फ्रेडो ले सकता है, एक नंबर चीज है भाई। उससे हैवी है भाई, उससे तेज है, उससे हैवी है। भाई सच कहूं, ये फ्रेडो 8 इंच 100 वाट भाई बवाल चीज है ये, सच बता रहा हूँ। इसका मैं एनक्लोजर दोबारा बनाऊंगा, इसकी ट्यूनिंग भी करूंगा मैं। अभी ये सिर्फ ऐसा ही बज रहा है, कुछ इसमें साइंस नहीं लगाया मैंने। इस पे भारी पड़ गया भाई, सच बता रहा हूँ मैं, इस पे भारी पड़ गया है। ये खतरनाक चीज है। इसको बजाने के बाद जब इसको सुन रहा हूँ ना तो लग रहा है कि भाई कहाँ से साउंड आ रही है। भयानक है भाई, भयानक है। अगर आपको खरीदना है तो जरूर खरीदिए। वैसे तो आप ये भी ले सकते हो, लेकिन आपको पावर सप्लाई लिमिटेड जितनी सप्लाई में मैंने इसको चलाया ना भाई खतरनाक है। रिव्यू कैसा लगा आप देख लीजिए, पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और वीडियो को आगे भेज दीजिए। और अगला वीडियो किस पे चाहिए तो मुझे बताइए, उस पर मैं काम करूँगा। ठीक है जी, थैंक यू।